बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस दफ़ा हमारे मेहमान होंगे डॉक्टर हसन नवाज साहब, जो कि मिन्हा डेयरी फार्म से फायर डेयरी फार्म पे काम कर चुके हैं और इस वक्त इंडिपेंडेंटली कई सारे फार्म्स पे कंसल्टेंसी दे रहे हैं। डॉक्टर साहब का जो एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ है ब्रीडिंग, हाउसिंग, मैनेजमेंट एंड एनिमल न्यूट्रिशन है। और उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह हम और आप लोग मिल के इनसे जो है वो इस्तिफ़ादा हासिल करेंगे। मीनवाइल डॉक्टर साहब के साथ साथ जो हमारे नेक्स्ट जो हमारे गेस्ट इस दफ़ा हमें ज्वाइन करेंगे वो हैं जी डॉक्टर अंजुम मसूद। डॉक्टर साहब का एक बड़ा वास्ट एक्सपीरियंस है शरीफ डेयरी फार्म पे, अलबरका डेयरी फार्म पे। डॉक्टर साहब सर्जन बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे ब्रीडिंग मैनेजर हैं, बहुत अच्छे एनिमल न्यूट्रिशनिस्ट हैं। तो इस दफ़ा इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम कोशिश करेंगे कमिंग संडे को डॉक्टर हसन नवाज़ और डॉक्टर अंजुम मसूद इन दोनों से जो है मुस्तफ़ीद होने की कोशिश करेंगे। आप लोगों के जो सवाल डेयरी फार्म मैनेजमेंट के हवाले से हों आप वो लिख रखिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़िंदगी रही तो दोनों डॉक्टर साहिबान के साथ कमिंग संडे इंशाअल्लाह अज़ीज़ 13 सितंबर 2020 को हमारा जो लाइव सेशन है वो सुबह को 11 बजे इंशाअल्लाह बफ़ज़्ल खुदा शुरू होगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।